लड़के लड़कियों को रिंग देकर प्रपोज करते हैं, ये तो हम सब जानते हैं, लेकिन क्या जानवरों के बीच भी ऐसा हो सकता है? जी हाँ, ऐसा ही हो सकता है, पर इसे सुनकर आप भी यही कहोगे। पेंगुइन के बीच कुछ ऐसा ही होता है। अधिकतर प्रजातियों के पेंगुइन पूरी लाइफ के लिए किसी एक पार्टनर को ही चुनते हैं और अपनी पसंदीदा पेंगुइन को पाने के लिए मेल पेंगुइन उसे सबसे स्मूथ और गोलाकार पत्थर देते हैं। अगर फीमेल को वो पसंद आ गया तो वो उसे अपने घोंसले में रख देती है और जल्दी ही दोनों साथ रहने लगते हैं, मानो प्रपोज करने के बाद शादी कर ली।